आज की कहानी एक अनोखी दोस्ती। एक बार की बात है, एक छोटी सी बच्ची थी जिसका नाम था मोना। मोना बहुत प्यारी और मिलनसार थी। वो अपने दोस्तों के साथ खेलना और नई चीजें सीखना पसंद करती थी। एक दिन मोना अपनी दादी के साथ पार्क में घूमने गई। पार्क में बहुत सारे बच्चे खेल रहे थे। मोना भी उनके साथ खेलना चाहती थी, लेकिन वह थोड़ी शर्मीली थी। तभी एक लड़का आया और उससे बोला, नमस्ते, मेरा नाम राज है, तुमसे मिलकर बहुत अच्छा लगा। मोना ने मुस्कुराकर कहा, नमस्ते राज, मैं मोना हूँ। राज और मोना दोस्त बन गए। वे साथ में खेलने लगे। वे फिसलपट्टी से फिसलते, झूले पर झूलते और टॉय ट्रेन चलाते। मोना बहुत खुश थी। उसने कभी नहीं सोचा था कि उसे इतना अच्छा लगेगा। वह राज के साथ बहुत अच्छा समय बिता रही थी। शाम हो गई और पार्क बंद होने वाला था। मोना को घर जाना था। वह राज से विदा लेने लगी। राज ने कहा, तुम कल भी आना, मैं तुम्हें और भी बहुत सारी चीजें सिखाऊंगा। मोना ने कहा, मैं कल जरूर आऊंगी। मोना घर गई और अपनी दादी को राज के बारे में बताया। दादी ने कहा, बहुत अच्छी बात है, दोस्ती बहुत अच्छी चीज है। मोना अगले दिन भी पार्क गई। उसने राज के साथ बहुत सारी नई चीजें सीखी। वह राज के साथ खेलकर बहुत खुश थी। मोना और राज बहुत अच्छे दोस्त बन गए। वे अक्सर एक साथ खेलते और मस्ती करते थे। वे एक दूसरे के लिए हमेशा खड़े रहे। एक दिन मोना और राज एक पेड़ पर चढ़ रहे थे। अचानक मोना का पैर फिसला और वह पेड़ से नीचे गिर गई। वह बहुत चोटिल हो गई। राज ने मोना को तुरंत उठाया और उसे घर ले गया। मोना की दादी ने उसे डॉक्टर के पास ले जाया। डॉक्टर ने मोना का इलाज किया और उसे घर भेज दिया। मोना को बहुत दर्द हो रहा था। वह बिस्तर पर पड़ी हुई थी और रो रही थी। राज उसके पास आया और उसे सांत्वना दी। उसने कहा, कोई बात नहीं मोना, तुम जल्दी ठीक हो जाओगी। मोना की दादी ने राज को कहा, तुम बहुत अच्छे लड़के हो, तुमने मोना की बहुत मदद की। राज ने कहा, यह मेरा फर्ज था, मोना मेरी दोस्त है। मोना जल्दी ठीक हो गई और फिर से पार्क में खेलने लगी। वह राज के साथ अपनी दोस्ती को हमेशा याद रखेगी। मोना और राज की दोस्ती की कहानी हमें सिखाती है कि दोस्ती बहुत कीमती होती है। दोस्तों को हमेशा एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करिएगा और ऐसी ही और कहानी के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा।